हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है काजल और आप देख रहे हैं एमके इलेक्ट्रॉनिक्स। तो आप देख सकते हो मेरे पास एक साउंड मास्टर कंपनी का एक एम्पलीफायर आया है जो कि 65 वाट में है और इसका प्रॉब्लम है नो साउंड। आप देख सकते हो यहाँ पे मैं लाइन कनेक्शन लगा दिया है, बॉक्स का भी लाइन लगा दिया है और ये बॉक्स का लाइन है और पावर भी दे दिया। आप देख सकते हो पावर भी आ गया है, लेकिन इसमें कोई साउंड नहीं आ रहा है, एकदम कोई भी साउंड नहीं आ रहा है। लेकिन जो मिक्सर मैंने डाल दिया उसमें साउंड आ रहा है। तो ये नो साउंड प्रॉब्लम है, आप साउंड सुन सकते हो। यहाँ पे कोई भी साउंड नहीं आ रहा है इसमें, और थोड़ा थोड़ा साउंड आ रहा है, हम कान लगा के सुनना पड़ता है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे जितना भी रजिस्टर है वो एक एक करके लेग टूट गया है और कोई कोई जगह पे तो रजिस्टर है ही नहीं, उधर खोल के गिर गया है उधर। तो आप देख सकते हो यहाँ पे एक, ये देख सकते हो कैसे उखड़ आता है। तो इसमें जंग लगने के कारण ऐसा हो गया है। यह बहुत पुराना एम्पलीफायर है और ये जो माइक का कनेक्शन है, ऑक्स का कनेक्शन और सिर्फ ड्राइवर सेक्शन ओके है। उसके बाद जो बेस ट्रैवल का जो होता है, जो ट्रांजिस्टर लगा हुआ होता है, तो ख़राब हो गया है। इसमें देख सकते हो अभी भी रजिस्टर नहीं है। तो अभी जितना भी रजिस्टर ख़राब हुआ था तो उसको हम देख देख के नया लगा देंगे। जो वैल्यू का था वही वैल्यू का लगाएंगे। और एक दो तो नीचे मिला नहीं मेरे को, क्योंकि गिर गया है किधर भी। तो अभी उसको लगाएंगे। तो अभी देख सकते हो यहाँ पे जितना वैल्यू का रजिस्टर है उसको उतना वैल्यू का ही रजिस्टर लगाना होगा, नहीं तो आपका गेन या तो फिर जो माइक का वॉल्यूम है वो प्रॉब्लम हो सकता है, गेन कम ज़्यादा हो सकता है। तो अभी चेक करेंगे कौन सा अंदर रजिस्टर उखड़ आता है। ज़्यादा जंग लगने के कारण वो एक साइड से टूट गया है, तो उसको नया लगा देंगे और देखते हैं साउंड आता है कि नहीं। और जो जो रजिस्टर मतलब एक साइड पे नहीं भी उखड़ गया है, कुछ दिन में उखड़ जाएगा, तो उसको भी नया लगा देंगे जो ज़्यादा ख़राब कंडीशन में है। तो अभी देख सकते हो मैं रजिस्टर को लगा दिया और जो मेरे को नहीं मिला वो दोनों मिला के एक करके कर दिया, क्योंकि मेरे पास 1.5 के का रजिस्टर था नहीं। तो मैं 3.3 के का दो रजिस्टर पैरेलल में लगा दिया। तो यहाँ पे भी एक रजिस्टर लगा दिया, देख सकते हो। तो ऐसा करके मैं सेट कर दिया और एक पे रजिस्टर नहीं था, लेकिन उसमें मैं एक रजिस्टर लगाया बहुत ढूंढ के। वो 120 के का रजिस्टर था, तो मैं लगा दिया। तो अभी देख सकते हो लेवल लाइट ग्लो हो रहा है और साउंड भी आ रहा है। साउंड भी सुन सकते हो कैसे साउंड आ रहा है। तो ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं है, थोड़ा छोटा वीडियो बनाया मैंने, क्योंकि मैं रेडी करके आपको वीडियो दिखा रहा हूँ और प्रॉब्लम भी आपको दिखाया। और कोई प्रॉब्लम नहीं था, ये रजिस्टर भी ख़राब था। ये 6 7 8 रजिस्टर ख़राब था, इसलिए ऐसा हो गया है। तो अभी ओके है। अभी देख सकते हो मैं एम्पलीफायर को सेट कर दिया। तो आपको साउंड लगा के भी चेक कराता हूँ कैसे साउंड आ रहा है। तो आप देख सकते हो साउंड कैसे आ रहा है। ये तो माइक का साउंड है, तो आपको साउंड लगा के चेक कराता हूँ माइक। और दोस्तों सुन सकते हो कैसे साउंड आ रहा है, एकदम ओके साउंड आ रहा है। और आप देख सकते हो कितना रजिस्टर ख़राब हो गया है, 7 रजिस्टर और एक मेरे हाथ से गिर गया है नीचे। तो 7 8 रजिस्टर है। और दोस्तों यही तक वीडियो है, तो थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।